दोस्तों दिल थाम के बैठिए क्योंकि पहली बार झारखंड के रांची शहर में भारतीय एयर फोर्स के जांबाज पायलटों द्वारा शानदार और हैरतअंगेज कर देने वाला फाइटर जेट एयर शो स्टंट का प्रदर्शन किया गया। तरह तरह से श्रृंखलाबद्ध होकर कलाबाजियां खाते हुए आसमान की ऊंचाइयों में कभी तिरंगा का निर्माण किया गया तो कभी मैगी जैसे रंग बिरंगी आकृति के अलावे कई प्रकार की आकृतियां बनाया गया। इसको देखकर सभी का दिल बाग बाग हो गया। आपको यह शो कैसा लगा कमेंट में लिखकर बताएं और रील को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें।